Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लवीर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल टेक्निकल पिंड वाला। तो दोस्तों आज मैं आपको कुछ बताने वाला हूं कि आपको किसी भी गाने का, किसी भी सॉन्ग का अगर आपको रिंगटोन बनाना कट करके, तो आपको कैसे किसी भी गाने का रिंगटोन बना सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको प्ले स्टोर पे चले जाना। प्ले स्टोर पे आपको सर्च कर लेना MP3 कटर। तो दोस्तों ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगी। ये एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल कर लेनी है। एप्लीकेशन आप देख लीजिए, यहाँ पे आप देख सकते हैं 100 मिलियन लोगों ने इसे इंस्टॉल कर रखा है। काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है। ये एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद दोस्तों ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको कट ए सॉन्ग पे क्लिक कर देना। फर्स्ट नंबर पे आपको मिल जाएगा। अभी दोस्तों आपको जो भी गाने का आपको रिंगटोन बनाना, किसी भी कोई भी गाना हो जिसका भी आपको रिंगटोन बनाना, वो आपको यहाँ से चूज कर लेना। कोई भी गाना हो जिसका भी आप रिंगटोन बनाना चाहते हैं, वो आपको यहाँ से चूज कर लेना। यहाँ पे चूज करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको जितना भी आपको सॉन्ग कट करना है, जितना भी आपको गाने का पार्ट रिंगटोन बनाना, वो आपको यहाँ से खुद सेलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको वो सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे प्ले की ऑप्शन होगी। आपको प्ले करके देख लेना कि जो आप पार्ट रखना चाहते हैं गाने का, वो यहाँ पे रिंगटोन के लिए वो आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट करने के बाद प्ले करके देख लेना कि क्या वही है। फिर आपको यहाँ पे देख सकते हैं टॉप पे राइट साइड एक यहाँ पे ऑप्शन होगी, आपको वहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको शेप की, यहाँ पे सेव लिखा होगा, तो आपको सेव पे क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेक डिफ़ॉल्ट लिखा होगा, तो आपको मेक डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर देना। मेक डिफ़ॉल्ट क्लिक करने के बाद दोस्तों आपकी जो आपने सॉन्ग कट किया वो आपका रिंगटोन पे लग चुका है। एक मेथड ये है। तो दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन की सेटिंग के अंदर जाके भी अपनी रिंगटोन सेट कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग पे आ जाना। फ़ोन की सेटिंग पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको साउंड की ऑप्शन मिल रही होगी। आपको साउंड पे क्लिक कर लेना। साउंड पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फ़ोन रिंगटोन मिल रहा होगा। यहाँ पे लिखा होगा फ़ोन रिंगटोन, तो आपको उस पर क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं लोकल रिंगटोन लिखा होता है। लोकल रिंगटोन पे क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद जो भी सॉन्ग आप यहाँ पे रिंगटोन पे सेट करना चाहते हैं, वो आपको यहाँ से चूज करके सेट कर लेना। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ बैक आ जाना। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आप सॉन्ग सेलेक्ट करोगे वो आपके फ़ोन में रिंगटोन लग जाएगी। तो ऐसे आप फ़ोन की सेटिंग पे एंड यहाँ पे दूसरा मेथड भी आपको बता दिया कि